In this video, we will discuss about a new topic, that is participatory management. Participatory management is also known as participative management. Starting with the definition, participative or participatory management, otherwise known as employee involvement or participative decision making, encourages the involvement of stakeholders at all levels of an organization in the analysis of problems, development of strategies, and implementation of solutions. Next, definition is participatory or participative management is a management system in which the employees of company or organization play an active role in the decision making process. So employees ko bhi iske through participative management ke through ek opportunity milti hai ki wo active role play kare decision making process mein. Hota kya hai, management apna khud decide karta hai aur fir us cheez ko implement kiya jata hai, lekin with the help of participatory management employees are being involved in the discussion and decision making process. Next, features of participative management or participatory management. The first point under feature is ethical dimension. Then proper channel of communication, free flow होना चाहिए group में. Then employees इसके through empower होते हैं. Recognition of human dignity, ये especially हम बात कर रहे हैं employees की, जो employees का psychological satisfaction है वो भी improve होता है with the help of participatory management. Next, types of participatory management. There are mainly 5 types: information, training, shared decision making, mentoring, recognition management. Next, levels of participatory management. First level is basic involvement, second is medium low involvement, third is medium high involvement, and level 4 is high involvement. So under the first involvement, it is defined by informal, where the manager directly communicates the decision. इसमें क्या है, सिर्फ inform, उनको साथ में जब आप बैठाते हैं management के लिए तो managers directly communicate करते हैं, जो भी डिसीजन लिए गए हैं वो एम्प्लॉइज को करते हैं. तो ये एक तरह से आप बोल सकते हो वन वे इन्फॉर्मेशन अप्रोच है. इन्वॉल्व तो किया गया है लेकिन बेसिक है, आपने डिसीजन को बताने के लिए जब उन्हें इन्वॉल्व किया. लेवल 2, मीडियम लो इन्वॉल्वमेंट. अभी बेसिक इन्वॉल्वमेंट में हमने सिर्फ उन्हें इन्फॉर्म किया. अब आप लेवल 2 में क्या करते हैं, उनसे कमिटमेंट भी लेते हैं. जो मैनेजर्स हैं वो एम्प्लॉइज से कमिटमेंट भी लेते हैं कि जो भी डिसीजन हुआ है वो उसको एक्सेप्ट करेंगे, कन्विंस करते हैं. इसमें मेनली इट इज डिफाइंड बाय कन्विंस. इसका मेन फोकस है कि पॉजिटिव एस्पेक्ट डेवलप हो और जो फीलिंग ऑफ को ऑनरशिप है वो भी डेवलप हो. नेक्स्ट लेवल इज मीडियम हाई इन्वॉल्वमेंट. इट इज डिफाइंड बाय कोऑपरेट. अब यहाँ पे थोड़ा सा लेवल और हाई हो गया. मैनेजर्स यहाँ पे इनवाइट करते हैं एम्प्लॉयज को या उनसे भी जो डिसीजन है या इनपुट्स है किसी भी प्रोग्राम के लिए, किसी भी प्लानिंग के लिए, किसी भी टास्क के लिए, वो उनको उसके लिए इन्वाइट किया जाता है कि वो अपने भी सजेशंस और पॉइंट्स रख सकते. तो यहाँ पे थोड़ा सा दोनों का जो इन्वॉल्वमेंट है वो इक्वल है. नेक्स्ट इज लेवल 4, हाई इन्वॉल्वमेंट डिफाइंड बाय डेलीगेट, वेयर द मैनेजर्स टर्न द डिसीजन मेकिंग प्रोसेस ओवर द एम्प्लॉइज. अभी यहाँ पे सिर्फ इनपुट्स लिए थे, अब यहाँ पे क्या उन्हें पास है, उनको पूरा एम्पावर कर दिया जाता है उस टास्क को या उस एक्टिविटी को कम्प्लीट करने के. इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज बॉटम अप लीडरशिप. सो वी कैन से हियर स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ डायरेक्शन इज यूज. So these are the levels of participatory management. Now we'll see advantages of participating or participatory management. First is it increases productivity as we are involving. Either we are using for level 1 or level 2, level 3, level 4. Still, it will increase the productivity somehow at some level. Then job satisfaction among the employees, motivation develops. Quality improves, then the cost will reduce as all the employees are involved in the decision making process. Now, disadvantages of participatory or participative management. Decision making slows down. It occurs mainly in case of the decision making slows down as we increases the level. Like agar aap first level pe hain to wahan pe decision making slow nahi hoga kyunki decision already le liya gaya. लेवल 2 में अगर जाएंगे तो आपने वहाँ पे उनको बोला है कि आपको ये चीज़ करनी है, हो सकता है वहाँ पे उनका कमिटमेंट ना है क्योंकि आप कमिटमेंट मांगते हो. देन लेवल 3 में, फर्स्ट में हमने ये नहीं पूछा है कि आप एक्सेप्ट करते हैं, करेंगे नहीं करेंगे, कमिटमेंट नहीं मांगा. लेवल 2 में हमने कमिटमेंट मांगा तो वहाँ पे हो सकता है कमिटमेंट ना हो. लेवल 3 में आप अगर उनको इन्वॉल्व करते हैं, उनके इनपुट्स लेते हैं, तो यहाँ पे अब ज़्यादा ऑप्शन होंगे, ज़्यादा डिसीजन होंगे, ज़्यादा पॉइंट, तो उनमें से सिलेक्ट करने में ज्यादा टाइम लगता है. जब लेवल 4 आ जाता है तो यहाँ पे आपने तो एम्पावर ही कर दिया, तो वहाँ पे ज्यादा कॉन्फ्लिक्ट होने के इशू होते हैं और डिसीजन मेकिंग स्लो होती है.
सिक्योरिटी इशू तब होता है जब आपने लेवल 4 यूज किया, लेवल 4 में आपने इन्वॉल्व किया एम्प्लॉइज को, एम्प्लॉई उस ऑर्गेनाइजेशन को कुछ टाइम के बाद छोड़ देता है और दूसरा ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन कर देता है, तो उन केस में पार्टिसिपेटरी मैनेजमेंट कैन क्रिएट अ रिस्क टू द ऑर्गेनाइजेशन. नाउ देयर आर फ्यू की पॉइंट्स टू सक्सेसफुल पार्टिसिपेशन. आप पार्टिसिपेशन को सक्सेसफुल कैसे बना सकते हैं? टॉप मैनेजमेंट का सपोर्ट होगा तो होगा, एम्प्लॉयज भी उसमें खुद इन्वॉल्व होंगे उनका सपोर्ट होगा तो हो सकता है. देन फ्री फ्लो ऑफ इन्फॉर्मेशन, इन्फॉर्मेशन जो भी है आपके पास, इतने सारे एम्प्लॉयज है, आपने पार्टिसिपेट मैनेजमेंट में इंक्लूड किया है तो सबके पास इन्फॉर्मेशन सही जानी चाहिए, तो यानी कि फ्री फ्लो ऑफ इन्फॉर्मेशन. देन वर्कर्स एजुकेशन एंड ट्रेनिंग, अब जो आपके एम्प्लॉयज हैं उनको या फिर जो जिनसे आपको टास्क करवा रहे हैं उनके पास प्रॉपर एजुकेशन, उस टास्क के रिगार्डिंग एजुकेशन और ट्रेनिंग होना भी इम्पॉर्टेंट है, अदरवाइज वो टास्क ढंग से कम्प्लीट नहीं हो पाए. Then employee ability and interest. If employee is interested in the participation, then the participation or the participatory management will be effective. So these are the key successful participation, and with this we have completed our topic. Thank you.